क्यों रहे वह बंध कर अपने परिवार के साथ। क्यों रहे वह बंध कर अपने परिवार के साथ, जब करता हो परिवार का मुखिया ही उसके साथ घात। जब करता हो परिवार का मुखिया ही उसके साथ घात। रखता हो चुरा कर उसके हिस्से की रोटी, और वह छटपटाता हो भूख से। और वह छटपटाता हो भूख से उसके अधिकारों का हनन करता हो अप्रत्यक्ष रूप से। क्यों रहे वह स्वामी भक्त, कैसे रखे वह उस परिवार से आसक्ति, जहाँ उसके जीवन को खतरा हो। जहाँ उसके जीवन को खतरा हो, जहाँ उसके क्रियाकलापों पर अनैतिक पहरा हो। क्यों रहे वह स्वामी भक्त, कैसे रखे वह उस परिवार से आसक्ति, जहाँ उसके जीवन को खतरा हो, जहाँ उसके क्रियाकलापों पर अनैतिक पहरा हो, जिसकी सुरक्षा और हकों पर स्वयं खतरा बन मंडराता हो परिवार का मुखिया। जिसकी सुरक्षा और हकों पर स्वयं खतरा बन मंडराता हो परिवार का मुखिया, जिसके भाई बंधु रहते हों दीन और दुखिया, वह कैसे रह सकता है कैद। वह कैसे रह सकता है कैद तानाशाही की दीवारों के पीछे। वह कैसे रह सकता है कैद तानाशाही की दीवारों के पीछे। कब तक रह सकता है मौन, कब तक रह सकता है मौन जुल्मों की छत के नीचे। मुक्ति की आकांक्षा जो उसके अंदर है, मुक्ति की आकांक्षा जो उसके अंदर है, कैसे न बना दे उसे विद्रोही। मुक्ति की आकांक्षा जो उसके अंदर है, कैसे न बना दे उसे विद्रोही। क्यों न निकल पड़े वह बन मुक्ति पथ का पटोही। मुक्ति की आकांक्षा जो उसके अंदर है, कैसे न बना दे उसे विद्रोही। और क्यों न निकल पड़े वह बन मुक्ति पथ का बटोही। वह नहीं रह सकता उस घर में, वह नहीं रह सकता उस घर में, उस छत के नीचे, जहाँ भूख उसका भाग्य है। जहाँ भूख उसका भाग्य है, असुरक्षा उसकी नियत। जहाँ मुखिया बन गया हो स्वयं उसके हकों का लुटेरा। जहाँ मुखिया बन गया हो स्वयं उसके हकों का लुटेरा हो, जिसकी अधिनायकवादी प्रकृति दमन की उस उपजाऊ भूमि पर, दमन की उस उपजाऊ भूमि पर अलगाववाद तो पनपेगा ही। उसे चाहिए रोटी और सुरक्षा, तो अभेद दुर्ग जैसा अपना एक नया घर तो बनाएगा ही। दमन की उस उपजाऊ भूमि पर अलगाववाद तो पनपेगा ही। उसे चाहिए रोटी और सुरक्षा, तो अभेद दुर्ग जैसा अपना एक नया घर तो बनाएगा ही। वह कैसे रह सकता है कैद तानाशाही की दीवारों के पीछे। कब तक रह सकता है मौन जुल्मों की छत के नीचे। मुक्ति की आकांक्षा जो उसके अंदर है, मुक्ति की आकांक्षा जो उसके अंदर है, कैसे न बना दे उसे विद्रोही। क्यों न निकल पड़े वह बन मुक्ति पथ का बटोही। क्यों रहे वह बंध कर अपने परिवार के साथ, क्यों रहे वह बंध कर अपने परिवार के साथ, जब करता हो परिवार का मुखिया ही उसके साथ घात। जब करता हो परिवार का मुखिया ही उसके साथ घात। एक
दूसरी कविता भी है अभी। तो कोल्हू का बैल नहीं है वह, कोल्हू का बैल नहीं है वह, फिर भी दिन रात जुता है। बुद्धि और बल सब कुछ है उसमें, बुद्धि और बल सब कुछ है उसमें, फिर भी बन गुलाम जमींदार की ड्योढ़ी पर हमेशा बंधा है वह। फिर भी बन गुलाम जमींदार की ड्योढ़ी पर हरदम बंधा है वह, क्योंकि एक गरीब उसका पिता है, क्योंकि एक गरीब उसका पिता है। वह चाहता है अन्य बच्चों की तरह, वह चाहता है अन्य बच्चों की तरह विद्यालय में पढ़ना। पीठ पर पुस्तकों का बस्ता, साफ धुले नए परिधान पहनकर चौराहे पर खड़े होकर आइसक्रीम खाना। लेकिन उसकी नियति तो है खेतों में खटना, चारा काटना, गोबर उठाना, मालिक की झिड़कियां सहकर सूखी रोटी खड़े नमक के साथ चबाना। कुंठित मन के साथ जवान होकर समाज का कोढ़ बनना, कुंठित मन के साथ जवान होकर समाज का कोढ़ बनना, गुमराह होकर चरस अफीम में खोकर आतंकवाद की राह पर चलना। कुंठित मन के साथ जवान होकर समाज का कोढ़ बनना, गुमराह होकर चरस अफीम में खोकर आतंकवाद की राह पर चलना। वह चाहता है मुक्ति, वह चाहता है मुक्ति, सदियों की गुलामी से उबरना चाहता है, पूर्वजों की गुमनामी से। वह चाहता है मुक्ति, सदियों की गुलामी से उबरना चाहता है, पूर्वजों की गुमनामी से। एक बड़ा ना सही छोटा घर, एक बड़ा ना सही छोटा घर, जहाँ जीवन की भाग दौड़ से थक हार एक पल सुस्ता सके। एक बड़ा ना सही छोटा घर, जहाँ जीवन की भाग दौड़ से थक हार एक पल सुस्ता सके। भूख जागने पर अपनों के बीच बैठ भोजन कर सके। पूंजीवाद के खिलाफ और भरती है आक्रोश उसके अंदर, पूंजीवाद के खिलाफ। आईने के पीछे देखो, इस आईने के पीछे देखो, दिखेगा साफ। इस आईने के पीछे झांक कर देखो, दिखेगा आतंकवाद साफ। कुंठित मन के साथ जवान होकर समाज का कोढ़ बनना, गुमराह होकर चरस अफीम में खोकर आतंकवाद की राह पर चलना, यही है उसकी नियति। शायद यही है उसकी नियति। और इसी कड़ी में ये तीसरी कविता है मेरी। सैकड़ों बार उसे मैंने मारा दुत्कारा, कदम कदम पर उसे अपमानित किया। सैकड़ों बार उसे मैंने मारा दुत्कारा, कदम कदम पर उसे अपमानित किया। बचपन से आज तक उसके शरीर से चुराई श्रम की बूंदें, बचपन से आज तक उसके शरीर से चुराई श्रम की बूंदें, जिन्हें मैं भोगता रहा, रोता रहा उसके अंदर का आदमी। लेकिन इसे अपनी नियति समझ वह सब सहता रहा, लेकिन इसे अपनी नियति समझ वह सब सहता रहा। लेकिन आज उसके अंदर का आदमी जागा है, लेकिन आज उसके अंदर का आदमी जागा है। वह सोचने लगा है कि इतना अपमान उसने क्यों भोगा है। लेकिन आज उसके अंदर का आदमी जागा है, वह सोचने लगा है कि इतना अपमान उसने क्यों भोगा है। उसका कसूर सिर्फ
इतना है कि वह एक दलित परिवार में जन्मा है, तो क्या दलित इंसान नहीं होते? वह सोचता है कि उसके भीतर भी बहता है वही रक्त। वह सोचता है कि उसके भीतर भी बहता है वही रक्त कणिकाएं, धड़कता है हृदय, फेफड़ों से आती जाती वही हवाएं। फिर जन्म लेने मात्र से वह कैसे हो गया नीच? फिर जन्म लेने मात्र से वह कैसे हो गया नीच? अपने अपमानित होने पर गुस्सा भी नहीं होता। अपने अपमानित होने पर गुस्सा भी नहीं होता। सब कुछ सहता है, जबड़े भींच। उसे गुस्सा नहीं आता। उसे गुस्सा नहीं आता, पीड़ा का एहसास नहीं होता, इसीलिए शायद प्रतिरोध नहीं करता। लेकिन ऐसा नहीं है। उसकी हर इंद्रिय सक्रिय है, समाज और परिवार की परंपराओं से बंधा है, इसीलिए वह निष्क्रिय है। वह डरता है ब्राह्मणवाद के सशक्त अलंबरदारों से, समाज के नीति नियामकों और सुरक्षा पहरेदारों से। इसीलिए वह सब कुछ सहता है, खामोश। दुश्मन के हर हमले पर खो देता है अपने होश। पर आज सब कुछ नहीं है यथावत। हाहाकार मचा है जैसे आ गई हो कयामत। क्योंकि आज उसने अपना मौन तोड़ा है। सदियों से सहता रहा जो यंत्रणा, आज उसने धैर्य छोड़ा है। घोर यंत्रणा के चलते उसकी जर्जर काया जो कंकाल सी दिखती है, उसकी रगों में संचरित है नई स्फूर्ति, चेहरे पर दामिनी चमकती है। आज जागा है उसका स्वाभिमान। उसने तोड़ डाला है मेरा अभिमान। मैं खड़ा हूँ स्तब्ध जैसे मेरे विशाल साम्राज्य की चूलें हिल गई हैं। पर आज उसने तोड़ा है अपना मौन। आज जागा है उसका स्वाभिमान। उसने तोड़ डाला है मेरा अभिमान। मैं खड़ा हूँ स्तब्ध जैसे मेरे विशाल साम्राज्य की चूलें हिल गई हैं। उसके एक थप्पड़ के साथ मेरी सत्ता के खिलाफ जैसे बगावत की बिगुल बज गई है। लेकिन मैं जानता हूँ वह कुछ नहीं कर सकता मेरे अभेद अस्त्रों के सामने। वह पल भर भी नहीं टिक सकता। लेकिन मैं जानता हूँ कि वह कुछ नहीं कर सकता मेरे अभेद अस्त्रों के सामने। वह पल भर नहीं टिक सकता। मेरी सत्ता की जड़ें जमीन में बहुत गहरे धसी हैं। मेरी सत्ता की जड़ें जमीन में बहुत गहरे धसी हैं। मेरी सियासत की शतरंज की गोटें जमीन से आसमान तक बसी हैं। जय हिंद।